हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग गाइस। आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस यहाँ पर थंबनेल देख के समझता हूँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गाइस क्या आपके पास सैमसंग का गैलेक्सी एफ16 डिवाइस है जी। कैसे अगर आपके पास भी सैमसंग का एफ16 5 लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे बस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, कैसे ठीक करें। तो गाइस यहाँ पर मैं स्मोक 100% फिक्स कहूँ उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना चाहिए। यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन लोग लेके आते रहते हैं। कोई सवाल है कमेंट कर देना, मैं उस कमेंट कर रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी किसी भाई का सवाल है कि भाई हमारे स्पीकर में साउंड कम हो गया है या हमारे स्पीकर की आवाज़ नहीं आ रही है। कोई भी सवाल हो कि हमने मोबाइल को जब सबमिट किया स्पीकर की आवाज़ कम चाहिए हुई है या हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आ रहा है। किसी भाई का सवाल है हमारे स्पीकर की आवाज़ बैठ गई है। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमने मोबाइल को जब सबमिट किया स्पीकर में साउंड प्रॉब्लम आ रही है, कैसे ठीक करें। स्पीकर की रिगार्डिंग कोई भी प्रॉब्लम आ रही हो, इस वीडियो को आपको एंड तक वॉच करना है। यहाँ पर मैं आपको लेके चलता हूँ सेटिंग के अंदर। सबसे पहली बात आपको सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद सबसे आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सॉफ्टवेयर अपडेट का। जैसे किसी किसी वजह का सवाल हो सकता है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है हमारे स्पीकर में आवाज़ कम आ रही है, ये स्पीकर में साउंड नहीं आ रहा है, कैसे ठीक करें। तो गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, सैमसंग के डिवाइस में अपडेट के साथ ना कभी कभी बग आ जाता है जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपका स्पीकर साउंड प्रॉब्लम आ रहा है तो आपको नेक्स्ट बग अपडेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे। उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ही वो फिक्स कर देते हैं। देन आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के ऊपर एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबिलिटी पे आओगे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा हियरिंग एनहेंसमेंट का, इस पर आपको क्लिक करना है। एंड आपको देन नीचे आना है। सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा फ़ोन स्पीकर, तो आपको चेक कर लेना ये कहाँ पर है। वैसे फर्स्ट टाइम आओगे तो हो सकता है डिफ़ॉल्ट पे हो, जैसे मेरा बीचों बीच में है डिफ़ॉल्ट पर होगा, ठीक है। अगर आपको चेक कर लेना कहीं लेफ्ट या राइट तो नहीं है। दरअसल यहाँ से होता क्या है, आप अपने स्पीकर को एक साइड के स्पीकर को कंट्रोल कर सकते हो, चाहे ऊपर का हो चाहे नीचे का हो। एक स्पीकर को आप बंद कर सकते हो। तो आपको चेक कर लेना ये लेफ्ट है कि राइट है। अगर लेफ्ट या राइट है तो आपको इसे बीचों बीच में कर देना है। प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में बराबर साउंड आने लगेगा। एंड किसी भाई का सवाल है हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ बीचों बीच में, फिर भी साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, तो आपको करना क्या है, एक बार लेफ्ट या राइट करने के बाद इसे दोबारा से बीचों बीच में लगा देना है। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, वो आने लगेगा सबसे पहली बात। यानी कि अपडेट कर देना, हिला देना एक बार और आपको बीचों बीच में ही लगा देना है। देन आपको आना बैक। अब किसी भाई का सवाल था हमारे स्पीकर में पानी भर चुका है, स्पीकर में धूल मिट्टी भर के जिसकी साउंड कम आ रहा है, कैसे कर रहे हैं। तो आपको करना क्या है, गूगल पे जाना है, किसी भी ब्राउजर पे चले जाना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर फर्स्ट नंबर पर ही, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है। आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, इसको आपको ऊपर लेके आना है और आपको ये बॉक्स दिखाई दे रहा है। एक चीज़ ध्यान रखा, हम यहाँ पर गूगल पर आए हैं तो ऐड वगैरह आ सकते हैं, ऐड को आपको हटा देना है और आपको ये बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा हो निकाल कर फेंक देगा। चलिए हम क्लिक करते हैं। जैसे आप इसे क्लिक करोगे लगातार 20-20 सेकंड तक 2-3 बार चला देना, आपका स्पीकर क्लीन एंड साफ हो जाएगा। प्रॉपर तरीके से स्पीकर में साउंड आने लगेगा, पानी वगैरह वो सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना चाहिए, पर पहली बार आए सब पाइप को लेना। थैंक यू सो मच। आज के वीडियो में बस इतना ही।